अरे ये भी ना, गुटखा का पैकेट गिर गया। चलो कोई ना, ये नया वाला चिकन पास्ता आगे तरफ लगा देता हूँ। ये काम तो हो गया। अब अपने दुकान का ऑरेंज वाला चॉकलेट खा के देख लेता हूँ। ये तो क्रंची है। अरे यहाँ तो गुटखा गिरा हुआ है, 3 पैकेट रख लेती हूँ, घर में खा लूंगी। ये लो चाचा, आपका गुटखा नीचे गिरा हुआ था। हाँ बेटी दे, धन्यवाद। ये लो पैसा, और आज मेरे को जो मन करेगा वही खाऊंगी। जो खाना खा ले रे बुक्कड़। तो इन सब में से कौन सा लूं? ये वाला ले लेती हूँ। ये तो क्रंची केकड़ा लग रहा है। अच्छा पहले खा के देख लेती हूँ। अच्छा लगा, बाकी का घर में खाऊंगी।